नमस्ते दोस्तों, आज के रोचक तथ्य में आपका स्वागत है। क्या आप जानते हैं कि बांस धरती का सबसे तेजी से बढ़ने वाला पौधा है? सही सुना आपने, बांस एक दिन में 35 इंच तक बढ़ सकता है, यानी लगभग 1.5 इंच हर घंटे। लेकिन ये इतनी तेजी से कैसे बढ़ता है? बांस की जड़ें, जिन्हें राइजोम कहा जाता है, इसकी वजह से ये इतना तेजी से उग सकता है। ये राइजोम भूमिगत फैलते हैं और नए अंकुर भेजते हैं जो तेजी से ऊपर की ओर बढ़ते हैं। बांस न केवल तेजी से बढ़ता है, बल्कि यह बहुत मजबूत और बहुमुखी भी होता है। इसका उपयोग निर्माण, फर्नीचर, भोजन और यहाँ तक कि कपड़ों के लिए एक स्थायी सामग्री के रूप में भी किया जाता है। देखने के लिए धन्यवाद। लाइक बटन दबाएं और भी अद्भुत प्रकृति तथ्यों के लिए सब्सक्राइब करें।